नमस्कार फ्रेंड्स, अगर आपको बहुत ज़्यादा छींकें आ रही है यानी स्नीजिंग हो रही है, बहुत लंबे टाइम से छींकें आ रही है, बहुत सारी मेडिसिन लेने के बाद भी अगर छींकें रुक नहीं रही, चाहे वो एलर्जिक साइनसाइटिस की वजह से हो या एलर्जिक राइनाइटिस की वजह से हो, तो इसके लिए होम्योपैथी के अंदर में एक बहुत ही शानदार मेडिसिन है, जिसका नाम है काली बाइक्रोमिकम सिटी। ये मेडिसिन अगर एलर्जी की वजह से बहुत ज़्यादा स्नीजिंग रहती है, स्पेशली शाम के टाइम में या फिर जब सुबह उठते हैं उस टाइम बहुत ज़्यादा छींकें आती है, तो उसके अंदर भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट है। इस मेडिसिन को 2-2 बूंद करके दिन में 3 बार लेना होता है। कुछ दिन लेने के बाद आप देखेंगे कि आपकी छींकें धीरे-धीरे कम हो रही हैं। ऐसी और जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें।